हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। दोस्तों आज मैं आया हूँ एक शॉप पे, तो रशीद फ़ैन के साथ ये गला है, उसमें एक शॉप है फजल बर्ड शॉप। तो इधर इधर आपको ना विज़िट करवाता हूँ आज। तो दोस्तों ये देखें, ये कबूतर हैं। सबसे पहले माशाल्लाह ये फैंसी कबूतर हैं इधर। तो ये देखें, इसके कबूतर हैं इधर। तो उसके बाद ये सारे कबूतर लगे हुए हैं। तो ये देखें दोस्तों, ये माशाल्लाह कितने प्यारे हैं कबूतर। ये सारे कबूतर लगे हुए हैं। तो उसके बाद ये मुर्गे वगैरह हैं इधर। ये देखें फैंसी मुर्गे हैं। तो दोस्तों ये आपको अंदर ले चलते हैं, अंदर जाके आपको विज़िट करवाते हैं शॉप का। दोस्तों ये सबसे पहले कैटो का पेयर है इधर लगा हुआ है इनके पास। इसके बाद ब्रीडर पेयर है ये। इसके बाद रात का पेयर लगा हुआ है। ये रात के पेयर हैं। ये कबूतर हैं। तो ये भी कबूतर हैं। ये फिंचीज के पेयर हैं कुछ इनके पास लगे हुए। तो ये डव के पेयर हैं। ये भी हैं, कोई तोते ही हैं ये सारे। ये भी डव वगैरह लगी हुई हैं सारी। ये फीमेल है रिंग नेक की। ये जावा है दोस्तों, ये भी पट्टी हैं। तो ये भी राता मेल है, एक हैंटे मेल है इनके पास। और ये वाइट रिंग नेक है इनके पास। ये जो उनका है ये एग्जीबिशन है, एग्जीबिशन के पेयर हैं। ये सारे एग्जीबिशन के पेयर हैं। ये होगो के पेयर हैं दोस्तों। ये देखें माशाल्लाह कितने प्यारे हैं। होगो के पेयर हैं। ये लव बर्ड्स हैं। ये ऑस्ट्रेलियन तोते हैं सारे, इस साइड से सारे तोते। तो दोस्तों ये भी है, इधर भी है दोस्तों। ये भी लव बर्ड हैं, ब्लैक मार्क्स। और ये कॉकटेल हैं, कॉमन वाइट के पेयर हैं। तो ये लिटिनो के पेयर हैं, एक पेयर है। और ये भी हैं। ये देखें इनके पास एक चिकोर भी है। ये वाइट रिंग नेक्स है। ये कॉकटेल के पेयर हैं। दोस्तों ये देखें माशाल्लाह, ये नीचे कबूतर देखें ये कितने प्यारे हैं। ये भी ये फिंचीज है दोस्तों। ये 1000 का पेयर है फिंचीज का। तो ब्रीडर पेयर है दोस्तों। ये थी आज की मेरी वीडियो। अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक और सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्लीज़ क्लिक कर दिया करें।